एक छोटा पिल्ला खिड़की के बाहर बैठकर स्कूल की कक्षा को देखता है। फिर वह बैग लेकर सड़क पर चलता है। वह चूल्हे पर बर्तन में खाना बनाता है। वह बिस्तर पर लेटे दूसरे छोटे पिल्ले को चम्मच से खाना खिलाता है और उसे कंबल ओढ़ाता है। वह मेज पर बैठकर किताब पढ़ता है। एक बुजुर्ग व्यक्ति उसे खिड़की से देखता है। पिल्ला कूड़े में से बोतलें उठाता है। बुजुर्ग व्यक्ति पिल्ले का हाथ पकड़कर उसे ले जाते हैं। पिल्ला कक्षा में डेस्क पर खड़ा होता है और फिर बेंच पर बच्चों के साथ बैठता है। अंत में बुजुर्ग व्यक्ति पिल्लों के साथ मेज पर खाना खाते